मुलाकात हो। फिरदौस, आज मैंने उस लड़की को देखा जिससे मेरी शादी फिक्स होने वाली है, लेकिन उसने मुझे कभी नहीं देखा। शादी होने से पहले मैं उसे आजमाना चाहती हूँ कि वो मेरे लायक है या नहीं। आइडिया मैं तुझे बताती हूँ। ओके। अरे कहाँ गया? अभी तो यहीं पर ही था। हाँ ठीक है फिर तो मैं देख लूँगा। देख कर नहीं चल सकते आप? आपसे नजर हटेगी तभी तो देखकर चलूंगी ना। आप मुझे बहुत अच्छे लगे। मुझसे दोस्ती करोगे? दोस्ती करनी है या फिर शादी? मुझको मिला है, तू मिल गया, मैं मुकम्मल हुआ। एक मुलाकात